उड़ती रहती थी और चिड़िया पेड़ों पर गाना गाती थी। दोनों एक दूसरे को रोज देखती थी, लेकिन कभी बात नहीं की। एक दिन तेज आंधी आई, तितली झाड़ी में फंस गई। चिड़िया ने तुरंत मदद की और तितली को बचा लिया। तितली ने कहा, धन्यवाद, अब हम सच्चे दोस्त हैं। तब से दोनों हर दिन साथ रहते, एक गाती, एक नाचती।